दुनिया भर की कोशिश कर ली थी हमने, लेकिन हमारा ट्रैक्टर नाली से बाहर नहीं निकल रहा था। और इधर महिंद्रा वाले भाई को भी 500 रुपए देकर ट्रैक्टर को निकालने के लिए बुला लिया था। आज दोपहर की करीबन 12 बजे आ जाता हूँ गाँव वाले के खेत में कल्टीवेटर निकालने, पर गीला होने की वजह से हमारा ट्रैक्टर इस नाली में इतनी बुरी तरह फंस जाएगा, ऐसा तो मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। और मैंने इसे बहुत निकालने की भी कोशिश करी, पर ये तो निकलने का नाम ही नहीं ले रहा था, और ऊपर से पानी भी बहुत तेज आने लग गया था। इसीलिए मजबूरन 500 रुपए देकर दूसरे ट्रैक्टर को बुलाना पड़ा। थोड़ी देर में अपने ट्रैक्टर को निकालने के लिए दूसरा ट्रैक्टर भी आ जाता है। ट्रैक्टर को निकालने के लिए मैं तो टोचन लेकर भी आया था, पर ये ट्रैक्टर वाला भाई तो टोचन को फाड़ने से मना कर देता है और बिना टोचन के अपने ट्रैक्टर को निकालने लग जाता है। थोड़ी देर कोशिश करने के बाद हमारा ट्रैक्टर भी निकल जाता है। और इधर बारिश भी बहुत तेज होने लग गई थी, इसीलिए जल्दी से अपने ट्रैक्टर को लेकर घर